बच्चों ये देखो, आज हमारे सारे मिनी ट्रैक्टर बच्चों पता नहीं कहाँ गुम हो गई। देखो देखो, हम हमारे HMT ट्रैक्टर को लेके उनको ढूंढने जा रहे हैं। और ये देखो, हमारे साथ हमारा सोनालिका ट्रैक्टर भी जा रहा है। चलो ड्राइवर। अरे ठहरो ठहरो सोनालिका ट्रैक्टर। बच्चों ये देखो, सोनालिका ट्रैक्टर की ट्रॉली पीछे निकल के रह गई। लगता है बच्चों ड्राइवरों ने अच्छे से फिटिंग नहीं करी। चलो बच्चों, इसमें ट्रॉली की फिटिंग कर देते हैं। ओ ड्राइवर ध्यान से चलना। ये देखो बच्चों। अरे ठहरो ठहरो ड्राइवर, ये देखो, हम तो मिनी ट्रैक्टर को ढूंढने जंगल जा रहे थे। ये क्या, यहाँ पे हमें हमारा फोर्ड ट्रैक्टर, ये देखो। ओ बच्चों, इसका ड्राइवर तो पता नहीं कहाँ गया। अरे ये देखो, ये हमारा स्वराज ट्रैक्टर। बच्चों ये क्या है स्वराज ट्रैक्टर के ऊपर? बच्चों ये स्वराज ट्रैक्टर के ऊपर तो कोई बहुत सुंदर हेलीकॉप्टर रखा हुआ है। ये देखो बच्चों, इसकी पंखुड़ियां भी बहुत सुंदर है। ये देखो बच्चों, इसमें तो पायलट भी बैठा हुआ है। चलो चलो बच्चों, इसको हम यहाँ खड़ा कर देते हैं। और ये क्या, ये हमारा मिनी ट्रैक्टर का एक व्हील जहाँ गिरा हुआ था। देखो देखो, लगता है ये फोर्ड ट्रैक्टर का व्हील है। अरे अरे बच्चों, हमारे इन ट्रैक्टर के तो हमने तो देखा ही नहीं। देखो पीछे के बड़े बड़े व्हील तो लगे हुए हैं। लगता है बच्चों बड़े बड़े व्हील को चोर खोल नहीं पाए, पर छोटे व्हील छोटे होने के कारण देखो ऐसे व्हील चोर चोरी करके लेके चले गए। देखते हैं बच्चों स्वराज ट्रैक्टर के व्हील है कि नहीं। अरे अरे बच्चों, स्वराज ट्रैक्टर के भी पीछे के बड़े बड़े वाले व्हील तो है बच्चों। देखो स्वराज ट्रैक्टर के भी आगे की व्हील नहीं है। अरे बच्चों, हम इन दोनों ट्रैक्टर को यहाँ खड़ा कर देते हैं और हमारे ट्रैक्टर के व्हील को ढूंढने चलते हैं बच्चों चलो, हम ड्राइवर को लेके चलते हैं। चलो ड्राइवर। अरे देखो देखो ड्राइवर, यहाँ पे ये क्या है? अरे बच्चों देखो, ये बड़े बड़े व्हील वाली कौन सी गाड़ी है? ये देखो बच्चों, इसकी तो कितने बड़े बड़े व्हील हैं। बच्चों चलो पहले इस गाड़ी को बाहर निकालते हैं, देखते हैं ये कौन सी गाड़ी है। अरे अरे, ये तो हमारा फार्म ट्रैक्टर है। लगता है ये तो खेत को जोतने जा रहा था। पर ये क्या हुआ, ये मिट्टी भी कैसे दबा हुआ है? बच्चों ये देखो, फार्म ट्रैक्टर तो कितना बड़ा है। अरे अरे, ये फार्म ट्रैक्टर यहाँ गड्ढे में क्यों गिरा हुआ था? चलो चलो देखते हैं बच्चों, कहीं इसका कोई पार्ट तो निकला हुआ नहीं है। अरे अरे, बड़े बड़े व्हील तो लगे हुए हैं। अरे बच्चों ये देखो, इसका आगे वाला एक व्हील नहीं है। देखो पीछे वाले बड़े बड़े व्हील तो लगे हुए हैं। चलो चलो बच्चों, ये देखते हैं ये कौन सी गाड़ी है। अरे ये क्या? बच्चों फार्म ट्रैक्टर का व्हील तो हमें मिल गया। चलो चलो फार्म ट्रैक्टर में फिक्स कर देते हैं बच्चों फार्म ट्रैक्टर तो ठीक हो चुका है। अरे अरे बच्चों, ये देखो ये कौन सी गाड़ी है? चलो चलो इसको बाहर निकालते हैं। बच्चों ये देखो, ये तो हमारे फार्म का टैंकर है जो दूध लेके जाता था। बच्चों इसकी गाड़ी कहाँ गई? ये यहाँ पे क्या कर रहा है? चलो चलो, हम इसको हमारे HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली में रख देते हैं। अरे बच्चों, पता नहीं इसका ट्रैक्टर कहाँ चला गया। अभी तो हमें फोर्ड ट्रैक्टर स्वराज ट्रैक्टर के व्हील ढूंढने जाना है। बच्चों ये देखो, ये कौन सी गाड़ी है? देखो ये तो मिट्टी में दबी हुई है। चलो चलो इसको बाहर निकालते हैं। ये देखो, अरे अरे, ये तो सुपरमैन वाली गाड़ी है। अरे देखो, ये स्पाइडर वाली येलो कलर की गाड़ी तो कितनी डर्टी हो गई। देखो देखो बच्चों, चलो अब हम इसको यहाँ रख देते हैं
और आगे चलते हैं। अरे अरे ये क्या है यहाँ पर बच्चों? ये देखो, ये येलो एंड ब्लैक कलर का कितना सुंदर व्हील है। बच्चों इसकी गाड़ी कहाँ पे है? अरे अरे ये कौन सी गाड़ी है? चलो चलो बाहर निकालते हैं, देखते हैं। अरे अरे ये तो कितनी सुंदर ट्रेन गाड़ी है। ये तो बियर गाड़ी है बच्चों, देखो देखो। अरे इसका छोटा सा ट्रोला कितना सुंदर है। चलो चलो अब हम इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं। ये देखो बच्चों व्हील को हम हमारे सोनालिका ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड कर लेते हैं और आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर। चलो चलो ड्राइवर, चलो चलो जल्दी चलो। अभी हमें वो ट्रैक्टर सोना ट्रैक्टर के व्हील ढूंढना है। अरे ठहरो ठहरो, देखो देखो यहाँ पर तो एक HMT ट्रैक्टर है। ओ HMT ट्रैक्टर तो देखो एनिमल को लेके जा रहा है। अरे बच्चों ये क्या? देखो एक छोटे बच्चे ने सारे एनिमल को गिरा दिया। चलो चलो बेचारे HMT ट्रैक्टर की हेल्प कर देते हैं, सारे एनिमल को लोड कर देते हैं। अरे देखो देखो ये कौन कौन एनिमल लेके जा रहा है? देखो ये कैमल है, ये कैट है बच्चों, और ये कौन सा है? अरे अरे बच्चों देखते हैं ये कौन सा एनिमल है। देखो बच्चों ये तो फॉक्स है। चलो चलो बच्चों हम तो आगे चलते हैं। बाय HMT ट्रैक्टर के ड्राइवर। अरे अरे ये देखो यहाँ तो एक हेलीकॉप्टर मिला है। देखो इसकी एक पंखुड़ी भी टूट गई बच्चों चलो अब इसको यहीं छोड़ देते हैं और आगे चलते हैं। ड्राइवर अरे रुको रुको ड्राइवर, तुमने तो ये मोनिस्टर कार के ऊपर ही गाड़ी चढ़ा दी। अरे अरे बच्चों ये देखो ये मिट्टी में ये क्या है? अरे देखो कितने सुंदर व्हील है। पर बच्चों ये गाड़ी मिट्टी में क्या कर रही है? चलो चलो बाहर निकालते हैं इसको। अरे अरे बच्चों ये देखो इसका एक व्हील तो है ही नहीं बच्चों। चलो चलो इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं। ये देखो ये कौन सी गाड़ी है? बच्चों देखो रेड कलर की कितनी सुंदर कार है। देखो इसको तो सारे व्हील बिल्कुल ठीक है। चलो चलो इसको भी यहाँ खड़ा कर देते हैं। ये देखो बच्चों ये देखो हमें तो यहाँ पर एक और गाड़ी दिख रही है। ये देखो अरे अरे ये इतना सुंदर व्हील कौन सी गाड़ी का है? अरे अरे बच्चों ये देखो अभी हमने जो मिट्टी से ये गाड़ी बाहर निकाली थी ये उसका व्हील है। चलो चलो इसको फिक्स कर देते हैं। देखो देखो बच्चों हमने व्हील को फिक्स कर दिया है। ये देखो गाड़ी कितनी सुंदर लग रही है। अरे अरे बच्चों ये देखो ये कौन सी गाड़ी है? चलो चलो इसको बाहर निकालते हैं। ये देखो बच्चों ये गाड़ी भी बिल्कुल ठीक है। देखो रेड एंड ग्रीन कलर के कितने सुंदर व्हील है। चलो चलो इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं। बच्चों ये देखो हमें तो यहाँ पे दो व्हील दिखाई दे रहे हैं। अरे अरे कहीं हमारे मिनी ट्रैक्टर के व्हील तो नहीं है। चलो चलो ढूंढते हैं। अरे अरे बच्चों ये क्या? ये तो ग्रीन एंड ब्लैक कलर की मोनिस्टर कार है। नहीं बच्चों ये तो स्पाइडर कार है। ये देखो ये तो बिल्कुल ठीक है। चलो चलो इसको यहाँ खड़ा कर देते हैं। बच्चों ये देखो अभी तो हमें इन दो ये व्हील और इसकी गाड़ी ढूंढनी है और हमारे सोरा ट्रैक्टर फोर्ड ट्रैक्टर के व्हील ढूंढने हैं। चलो ड्राइवर। अरे ठहरो ठहरो ड्राइवर, देखो बच्चों यहाँ पर कितनी बड़ी गाड़ी है। अरे अरे चलो चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी है ये। बच्चों ये देखो यहाँ पे एक व्हील रखा हुआ है। बच्चों चलो चलो देखते हैं ये किसकी गाड़ी है।
देखो कितना बड़ा, कितना सुंदर व्हील है। ये देखो बच्चों, चलो चलो इसको बाहर निकालते हैं। अरे अरे देखो देखो कितने बड़े बड़े व्हील है। ओ ये तो जेसीबी गाड़ी है बच्चों, देखो। अरे बच्चों कितना बड़ा फावड़ा है। ये देखो, ये तो लगता है हमारे मिनी ट्रैक्टर मिट्टी खोदने के लिए लेके आए थे। लगता है चोरों ने इसको मिट्टी में दबा दिया। चलो चलो बच्चों, देखते हैं हमारे ट्रैक्टर में जो व्हील रखा हुआ है वो इसी जेसीबी गाड़ी का है क्या। ये देखो बच्चों, ये क्या, हमारा ड्राइवर तो सो ही गया। ये देखो बच्चों, चलो चलो लेके आते हैं व्हील को। ये देखो, ये व्हील तो मैच कर रहा है। चलो चलो व्हील को फिक्स कर देते हैं बच्चों। बच्चों ये देखो, हमने तो जेसीबी गाड़ी के कितने बड़े व्हील को फिक्स कर दिया। अरे अरे देखो देखो कितनी बड़ी जेसीबी गाड़ी है। पर ये क्या, हमारे इस बड़े वाले टैंकर की गाड़ी तो मिली ही नहीं। और 4 ट्रैक्टर 16 ट्रैक्टर के व्हील ढूंढने हैं। चलो बच्चों, अरे अरे ये क्या, हमारे तो ट्रैक्टर की ट्रॉली निकल गई। अरे बच्चों ये देखो, ट्रॉली को फिक्स कर दिया। चलो चलो इसको लेके आगे चलते हैं। चलो ड्राइवर। अरे रे रे, ठहरो ठहरो, देखो देखो यहाँ एक गड्ढा है। गड्ढे में कुछ गाड़ियाँ गिरी हुई है। ये देखो, अरे बच्चों ये कौन सा ट्रैक्टर है। बच्चों कितना सुंदर ट्रैक्टर है। अरे अरे मिनी ट्रैक्टर कितना ब्यूटीफुल लग रहा है, येलो कलर का। बच्चों ओ ये देखो, गड्ढे में तो एक और मिनी ट्रैक्टर है। चलो चलो गड्ढे से बाहर निकालते हैं, इसको भी यहाँ खड़ा कर देते हैं बच्चों। बच्चों ये देखो, ये क्या है। चलो चलो बाहर निकालते हैं। अरे अरे ये तो हमारे फार्म ट्रक है। चलो चलो इसको भी बाहर निकाल देते हैं। अरे बच्चों ये देखो, हमारे HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली में देखो ये टैंक रखा हुआ है। लगता है बच्चों ये टैंक इस वाली गाड़ी ट्रैक्टर गाड़ी का है। देखो हमने तो फिक्स भी कर दिया। ये देखो बच्चों ये देखो, ये रेड कलर का टैंक हमारे इस वाली ट्रैक्टर गाड़ी का है। चलो चलो इसको फिक्स कर देते हैं बच्चों। ये देखो बच्चों हमें इनकी गाड़ी, टैंक की गाड़ी तो मिल गई, पर ये क्या, अभी 4 ट्रैक्टर 16 ट्रैक्टर के व्हील ही नहीं मिले। चलो ड्राइवर आगे चलो। अरे रुको रुको ड्राइवर, देखो हमारे मिनी ट्रैक्टर के व्हील यहाँ रखे हुए हैं। लगता है चोरों ने खोल के लाके यहाँ रख दिया। देखो देखो, एक व्हील तो हमें पहले मिल गया था। चलो चलो बच्चों, इनको HMT ट्रैक्टर की ट्रॉली में लोड कर देते हैं और हमारे ट्रैक्टर्स के पास लेके चलते हैं। चलो ड्राइवर। ओह नो, ये क्या हो गया। अरे देखो देखो, हम तो व्हील लेके हमारे ट्रैक्टर्स के पास आ गए। चलो चलो व्हील को नीचे उतारते हैं। ये देखो हमारे व्हील बच्चों। बच्चों चलो इन व्हील को 4 ट्रैक्टर 16 ट्रैक्टर में हम अटैच करते हैं बच्चों। 1 2 3। ये देखो हमारे 4 ट्रैक्टर 16 ट्रैक्टर के व्हील अटैच हो चुके हैं। बाय बच्चों, हम हमारे ट्रैक्टर को लेके चलते हैं। वीडियो को लाइक सब्सक्राइब जरूर करना। ये क्या, फिर से ट्रॉली निकल गई। चलो चलो ट्रॉली को फिक्स कर देते हैं बच्चों।